इसको प्रॉब्लम ये आ रही है। बिस्मिल्लाह, ये चार्जर इसका प्लग इन कर रही है। ठीक है, ये चार्जर इसका प्लग इन किया हमने, ये इसको पावर बटन पुश किया है। ठीक है, ये बिल्कुल डेड कंडीशन है, टर्निंग ऑन नहीं हो रहा, किसी किस्म की कोई लाइट जो है ना इसकी ब्लिंक नहीं कर रही, बिल्कुल ही डेड कंडीशन है। ठीक है, चार्जिंग की लाइट भी इसकी ऑन नहीं हो रही। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। तो बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह के फजल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये डेल का लैपटॉप है, XPS सीरीज़ है ये, इसका मॉडल नंबर है XPS L502X। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है। बिस्मिल्लाह, ये चार्जर इसका प्लग इन कर रही है। ठीक है, ये चार्जर इसका प्लग इन किया हमने, ये इसको पावर बटन पुश किया है। ठीक है, ये बिल्कुल डेड कंडीशन है, टर्निंग ऑन नहीं हो रहा, किसी किस्म की कोई लाइट जो है ना इसकी ब्लिंक नहीं कर रही, बिल्कुल ही डेड कंडीशन है। ठीक है, चार्जिंग की लाइट भी इसकी ऑन नहीं हो रही। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। तो बिस्मिल्लाह। सबसे पहले आपने इसकी बैटरी ओपन कर लेनी है। अभी ये बैक से इसके स्क्रू वगैरह ओपन कर लेंगे और ये कवर इसका उतार लेंगे। बिस्मिल्लाह। अच्छा, ये बैक कवर ओपन हो गया। तो ये जैक वगैरह लगेंगे फ़ैन के। ठीक है, बिस्मिल्लाह। ये डीवीडी निकल गई है इसकी। अब इसका ये कीबोर्ड बाहर निकाल लेंगे। बिस्मिल्लाह। ये कीबोर्ड इसका बाहर निकला है। बिस्मिल्लाह। लें जी, ये इसका सी कवर ओपन करते हैं। ठीक है, तो ये इसके माउस पैड के जो जैक है ये उतार लेंगे स्ट्रिप पे। ये इसकी हार्ड लगी हुई है, ये हार्ड बाहर निकाल लेंगे अभी। इसका ये सीमोस लगा हुआ है। ठीक है, सीमोस उतारते हैं। तो अभी ये सीमोस उतारा है, इसका बैटरी उतारी है इसकी। तो ये फैक्ट्री रीसेट हो गया कंप्लीट। अब इसको एक दफ़ा चार्जर लगा के तो ऑन करके चेक कर लेंगे। कई दफ़ा ये होता है कि सीमोस जो है ना वो सेटिंग सेव कर लेता है, जिसकी वजह से ये टर्निंग ऑन भी नहीं होता। तो ये इसका चार्जर प्लग इन करते हैं। बिस्मिल्लाह। तो ये किसी किस्म की कोई लाइट नहीं है। ठीक है, सेम कंडीशन है, बिल्कुल डेड। तो ये सीमोस उतारा है इसका। तो इसको अगर चार्जर हम प्लग इन करते हैं तो इसको डायरेक्ट ऑन होना चाहिए, तो नहीं हो रहा। अभी इसका जो है ना हम मदरबोर्ड बाहर निकाल लेंगे। इसके इनके स्क्रू लगे हुए हैं, इसकी ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह। ले जी, ये इसकी स्क्रीन ओपन कर लिया हमने। ठीक है, अभी ये इसका सी कवर ओपन करके तो मदरबोर्ड इसका बाहर निकाल लेंगे।
बिस्मिल्लाह लें जी, ये मदरबोर्ड आ गया इसका बाहर। ठीक है, ये मदरबोर्ड इसका बाहर आ गया। तो अब देखेंगे इसकी सप्लाई वगैरह बन रही है या नहीं बन रही। 3-5 वोल्ट का एरिया क्लियर है। कहाँ से ये शॉर्टेज है या कहाँ पर जो है ना वो वोल्टेज की ब्रेकिंग है जिसकी वजह से प्रॉब्लम आ रहा है। तो चलें स्टार्ट करते हैं, इसको चेक करते हैं। बिस्मिल्लाह जी, ये देखें 19 वोल्ट बन रहे हैं इसके। ठीक है, ये 19 वोल्ट बन रहे हैं इसके मेन के ऊपर। अभी ये इसका ये 3 वोल्ट की कॉइल है। ठीक है, 3.3 वोल्ट। ये 5 वोल्ट की कॉइल है। ठीक है, 3 वोल्ट और 5 वोल्ट जो है ना ये सप्लाई बन रही है इसकी, लेकिन ये टर्निंग ऑन नहीं हो रहा। तो इसकी बायस कर लेंगे एक दफ़ा, क्योंकि ये इसकी बायस है 1.8 वोल्ट की होगी मिड बॉन्ड में। ये बायस इसकी डाउनलोड करके बायस करते हैं पहले, फिर आगे देखते हैं इसको। तो इसकी पहले प्रोसेस चेक कर लेंगे एक दफ़ा। बिस्मिल्लाह, क्योंकि 3 वोल्ट और 5 वोल्ट इसके बन रहे हैं। ठीक है, बायस के ऊपर भी वोल्टेज आ रहे हैं लेकिन ऑन नहीं हो रहा। तो ये प्रोसेसर इसका बिल्कुल ओके लग रहा है। ठीक है, ये प्रोसेसर इसका उठा के एक दफ़ा इसको पैक करके प्रोसेसर को चेक कर लेते हैं। तो ये प्रोसेसर इसका पैक ही है। अभी ये चार्जर इसको प्लग इन करते हैं। ठीक है, तो कई दफ़ा होता है प्रोसेसर की कोरिंग जो है ना वो ऑन नहीं होती, उसकी वजह से भी मदरबोर्ड जो है ना ये ऑन नहीं होता। तो बिस्मिल्लाह, ये बायस का वोल्ट चेक कर रहे हैं। बायस के 1.9 वोल्ट आ रहे हैं। ये इसी चिप के भी जो है ना कंट्रोलर के भी 3.3 वोल्ट आ रहे हैं। तो ये इसका स्ट्रिप है टर्निंग ऑन की। इसको शॉर्ट की है तो ये मदरबोर्ड इसका ऑन हो गया। ठीक है, चेक कर रहे हैं, ये लाइट इसकी जो है ना ऑन हो गई है। प्रोसेसर भी इसका हीट होना स्टार्ट हो गया है। ठीक है, इसको भी पैक करके थोड़ा सा चेक करते हैं। बिस्मिल्लाह जी, ये पैक की है नॉर्मल सा। ठीक है, बोर्ड ये स्क्रीन लगाई है इसको। तो ये चार्जर इसका प्लग इन किया है। ये भी इसको टर्निंग ऑन करते हैं। बिस्मिल्लाह, ये चेक करें, ये टर्निंग ऑन हो गया। तो ये डिस्प्ले भी इसका शो कर गया। ये भी इसका सीमोस नहीं लगाया हुआ हमने। ठीक है, सीमोस लगाते हैं इसको। और प्रॉब्लम बायस की नहीं निकली। बायस से पहले जो है ना प्रोसेसर हमने उसका ओपन किया है, जिसकी वजह से ये ऑन हो गया। तो प्रोसेसर जो है ना कार्बन वगैरह होगा जिसकी वजह से वो क्लियर हुआ है कार्बन। तो ये मदरबोर्ड के ऊपर प्रोसेसर फिटिंग करके दोबारा से इसको ऑन करके तो ये ऑन हो गया है बोर्ड। ठीक है, 3-5 वोल्ट की सप्लाई चेक की है, उसके बाद प्रोसेसर चेक किया है। ठीक है, वॉइस का इशू नहीं निकला इसका। ठीक है, तो अभी जो है ना इसको कंप्लीट पैक करके विंडो वगैरह इसकी रन करके चेक कर लेते हैं इसको कंप्लीट। बिस्मिल्लाह, ये कंप्लीट पैक कर दिया हमने अब। ठीक है, तो ये अभी चार्जर इसका प्लग इन किया हुआ है हमने। ये इसको पावर वाला बटन पुश किया है, ये टर्निंग ऑन हुआ है। ठीक है, ये इसकी डिस्प्ले आ गया F1 कंटिन्यू। ये कंप्लीट विंडो भी इसकी जो है ना वो रन हो रही है। ठीक है, तो बिल्कुल ओके हो गया अब अभी। ठीक है, बिल्कुल ओके हो गया। आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।